फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे कफ फ्लू और कोल्ड के लिए जिंजर कैंडी। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने 100 ग्राम अदरक ले लिया है। उसके छिलके हम अच्छे से निकाल लेंगे। उसके बाद हम इसे धो करके क्लीन कर लेंगे। मैंने इसे धो भी लिया है साथ में। अब हम इसके छोटे छोटे टुकड़े कर देंगे क्योंकि इसका हमें पेस्ट तैयार करना है। तो अब हम इसे मिक्सी के जार में डाल देंगे और 2 टेबल स्पून जितना पानी इसमें ऐड करके इसका बारीक पेस्ट तैयार कर लेंगे। आप देख सकते हैं हो गया है। यहाँ कढ़ाई को मैंने लो हीट पे गैस पे डाला है और इस पे अब हम अदरक का पेस्ट ऐड कर देंगे और 1-2 मिनट हम इसे अच्छे से चला लेंगे। तो फ्रेंड्स अब 2 से 3 मिनट मैंने इसे बहुत अच्छे से लो हीट पर चला लिया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे 2 कप जितना गुड़ और अब इसे लो हीट पर ही हम लगातार चलाते हुए गुड़ को हम मेल्ट कर लेंगे। फ्रेंड्स ये बहुत ही इफेक्टिव है। अगर आपको कोल्ड हो गया है तो आप इसे सुबह शाम एक खा सकते हैं। ये बच्चों से लेके आप बूढ़ों तक को दे सकते हैं। आप देख सकते हैं कि गुड़ हमारा हो गया है पूरी तरीके से मेल्ट। इसी तरीके से आपको चलाते रहना है। थोड़ा हमें गुड़ को बहुत ज़्यादा गाढ़ा करना है ताकि क्योंकि हमें इसे बाद में कैंडी की तरह जमाना है। इसके लिए गुड़ का ज़्यादा थिक होना ज़रूरी है। इसी बीच हम इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर, मिक्स कर देंगे और इसमें अब हम ऐड कर देंगे काला नमक और साथ में हम मिलाते भी जाएंगे। और इसमें अब हम ऐड कर देंगे काली मिर्च का पाउडर और अब इसमें घी ऐड कर देंगे। अब मिक्स करते रहेंगे लगातार। फ्रेंड्स आप इसे कटोरी में थोड़ा सा गुड़ लेकर के भी चेक कर सकते हैं। अगर वो एक जगह जमा हो जाता है तब यानी कि आपका गुड़ हो चुका है। तो आप फिर गैस को अब बंद कर देंगे। तो फ्रेंड्स ये आप देख सकते हैं बहुत हद तक हमारा थिक हुआ है, लेकिन अभी हम थोड़ा और करेंगे क्योंकि हम इसे जब डालेंगे तो ये जमेगा नहीं। तो आप मैंने जो तरीका बताया है उससे भी आप चेक कर सकते हैं। तो मेरा हो चुका था तो मैंने गैस को बंद कर दिया है। उसके बाद मैंने बटर पेपर पे इसे डाला है। आपको जितना बड़ा साइज का बनाना है आप उतने बड़े साइज का आप बना सकते हैं कैंडी को। जैसे जैसे ये ठंडा होगा ये जम जाएगा। उसके बाद ये आपका कैंडी रेडी हो जाएगा। तो अब मैंने डाल दिया है। अब इसे हम ठंडा कर लेंगे। ठंडा होते के साथ ये जमना शुरू हो जाता है। उसके ऊपर से अब मैंने पाउडर शुगर ऐड किया है। ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं। और फ्रेंड्स अगर डालते हुए अगर आपका ये गुड़ का मिक्सचर ठंडा हो जाए तो आप वापस से हल्का गर्म कर लें। उसके बाद फिर से आप कैंडी बना सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ ये टिप्स आपको पसंद आया हो। अगर पसंद आया तो लाइक करें, हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर टैप करें। धन्यवाद।